हेलो दोस्तों, तो कैसे आप सभी? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। मेरा नाम है कमलेश और आप देख रहे हैं टेक्नोलॉजी और टेक्नोलॉजी चैनल में एक बार फिर सब सभी का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आज की जो वीडियो हमारी होगी वो वॉइस रिकॉर्डिंग पे होगी कि आप अलग अलग तरीके का माइक यूज ना करके आप एक सिंपल तरीके से ही आप अपने वॉइस को अच्छी क्लियरिटी में यूज कर सकते हैं। ये वीडियो उन लोग के लिए है जो लोग माइक यूज नहीं करते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं, मैं खुद हूँ जो माइक यूज नहीं करता और साउंड क्वालिटी आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप ही देखना है। अगर आप कुछ भी गड़बड़ करते हैं तो उससे आपको प्रॉब्लम फेस करने को मिल सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया हूँ और इसके बाद हमें क्या करना है, सर्च बार पे जाना है और सर्च करना है वॉइस रिकॉर्डिंग ऑनलाइन। अब देखिए आपके पास बहुत सारे आ जाएंगे। मैं स्पेशली किस वाले को यूज करता हूं मैं आपको बता देता हूं। मैं इसे कहता हूं वॉइस रिकॉर्डर, क्योंकि ये मुझे एक अच्छा सा रिकॉर्डिंग देता है और इसमें बहुत ज़्यादा ग्लिच वगैरह नहीं आते हैं और ज़्यादातर नॉइज़ भी नहीं आता है जो मेरे आसपास हो रहा होता है। इसे यूज कर सकते हैं आप, इससे भी यूज कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। यहाँ पे बहुत सारे आ जाते हैं, आप डिफरेंट ट्राई कर सकते हैं। मैं बहुत सारे को ट्राई करने के बाद ही इसको यूज करता हूँ, लेकिन आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। हाँ तो दोस्तों, जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके पास देखिए कुछ इस तरीके आ जाएगा। मैं रेगुलर इसे यूज करता हूँ, इस वजह से डायरेक्ट मेरा ओपन हो गया है। लेकिन आप इसमें देखिए वीडियो भी एडिट कर सकते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, टेक्स्ट टू स्पीच भी कर सकते हैं। मतलब इसमें आपको जो भी चीज़ चाहिए एक वीडियो एडिटिंग के लिए नॉर्मल, वो सारी चीज़ें इसमें मिल जाएंगी। उसके बाद आपको ऑडियो वाले सेगमेंट पे आना है। इसमें देखिए आप ट्रिम भी कर सकते हैं ऑडियो को, ऑडियो का वॉल्यूम भी चेंज कर सकते हैं, स्पीड भी चेंज कर सकते हैं और उसका जो पिच है ऊपर नीचे वो भी कर सकते हैं। इक्वलाइजर का भी यूज कर सकते हैं अपने साउंड इफेक्ट को अच्छी क्वालिटी का बनाने के लिए, या फिर आप उसको कटआउट लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आना है यहाँ पे और यहाँ पे टैप कर देना है। उसके बाद आपकी वीडियो जो है, जो ऑडियो है, वो रिकॉर्ड हो रही होगी। ये ऐप इस वजह से यूज करना जब आपको वॉइस ओवर करना हो, क्योंकि ये ऐप बहुत ही ज़्यादा कमाल का है और इसके फीचर भी मुझे बहुत ज़्यादा कमाल के लगते हैं। और उसके बाद आपको क्या करना है, रिकॉर्डिंग हो जाएगी, उसके बाद आपको क्लोज कर देना है। आप रिकॉर्डिंग क्लोज कर दोगे, उसके बाद इस पर टैप करिए। उसके बाद आपके पास एडिट का भी सेगमेंट आ जाएगा। आप जहाँ से चाहें वहाँ से आप ऐसे करके इजीली आप इसको कर सकते हैं। फिर इसको आप सेव करके फिर यहाँ पे आके और यहाँ पे एडिट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि ऐसी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। तब तक अपना ध्यान रखिएगा।